हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू निम्बस लर्निंग पावर्ड बाय द इंजीनियर्स एकेडमी। जब भी आप लोग एक बड़े ट्रांसफार्मर के पास जाते हैं तो आपको एक अजीब सा साउंड सुनाई देता है। और ये साउंड कैसा होता है, एक बार आप सुन के देखिए। कुछ इस तरीके का साउंड आपको सुनाई देता है और इस साउंड को हम लोग बोलते हैं हमिंग। ये जो साउंड है ये क्यों आता है, इस वीडियो के अंदर हम इसे डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि साउंड क्यों आता है। साउंड जो है वो वाइब्रेशंस की वजह से आता है। जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट पर चोट करते हैं तो वाइब्रेशंस होते हैं और वाइब्रेशंस की वजह से ही साउंड जो है वो वेव्स की फॉर्म में हमारे कानों तक पहुंचता है। इसी तरीके से फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के अंदर भी डाइपोल्स होते हैं और जब हम इन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के अंदर एक अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो ये डाइपोल्स कुछ इस तरीके से मोशंस करते हैं और इन्हीं मोशंस की वजह से, इन्हीं वाइब्रेशंस की वजह से हमें जो है साउंड सुनाई देता है, जिसे हम लोग हमिंग बोलते हैं। इसी इफेक्ट को हम लोग मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट भी बोलते हैं। किसी भी ट्रांसफार्मर की कोर फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बनी होती है, जैसे कि CrGO स्टील। और इसी CrGO स्टील में जब हम अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो ये डाइपोल्स क्या करते हैं, वाइब्रेशंस करते हैं और वाइब्रेशंस की वजह से हमें एक साउंड सुनाई देता है। इसी साउंड को हम लोग बोलते हैं हमिंग। तो स्टूडेंट्स, वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड लक।